लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल बाइट ऑफ हेल्थ को और साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन को। इससे मैं आपके बीच में रेगुलर नई वीडियो लेकर आता हेलो रहूं। दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, मैं आज आपसे एक ऐसी जानकारी शेयर करने जा रहा हूं, एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में बताने जा रहा हूं जिससे आप अपनी कितनी भी पुरानी कफ, खांसी, बलगम को बहुत ही आसानी से ठीक कर लेंगे। दोस्तों, वैसे तो मार्केट के अंदर बहुत सारे आयुर्वेदिक प्रोडक्ट आपको मिल जाएंगे इस तरह के, लेकिन ये एक ब्रांड कंपनी का प्रोडक्ट है, अच्छी कंपनी का प्रोडक्ट है और मार्केट में भी आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, वैसे अगर हमारे अंदर किसी भी प्रकार की कोई कमी है या हमें ऐसा लग रहा है कि काफ़ी समय से हमें बहुत सारी प्रॉब्लम नज़र आ रही है और हम ठीक नहीं हैं, यानी कि हमें कफ, खांसी, जुखाम, बुखार काफ़ी समय से है, हमें अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए और इसकी जानकारी उन्हें देनी चाहिए कि हमें इस तरह की जुखाम, खांसी, बुखार, बलगम है जिससे हम इस तकलीफ़ को सहन कर रहे हैं और अब वो तकलीफ़ काफ़ी बढ़ती जा रही है। तो दोस्तों, मैं ये कहूँगा, अगर इस तरह की आपको प्रॉब्लम आती है, दिक्कत आती है और काफ़ी समय से आप ठीक नहीं हैं, तो आप अपने फैमिली डॉक्टर से मिलिए और उसका अच्छी तरह से ट्रीटमेंट करवाइए। लेकिन फिर भी हम आपको एक अच्छी गाइडेंस देंगे, अच्छा गाइड करेंगे कि किसी अच्छी कंपनी का ही प्रोडक्ट खरीदें जिससे आप ठीक भी हो जाएं और आपको विश्वास भी हो कि वो कंपनी अच्छी है और उसका प्रोडक्ट अच्छा है। तो दोस्तों, मैं आज आपको एक ऐसी जानकारी दूंगा जो एक बहुत ही अच्छी कंपनी के बारे में बताऊंगा और एक अच्छे प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, आपने हिमालय ड्रग कंपनी का नाम तो सुना ही होगा। वो हमारे भारत के अंदर बहुत ही फेमस और अच्छी कंपनी है। तो दोस्तों, इस कंपनी ने अपना एक ऐसा प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च किया है जिससे आप पुरानी से पुरानी कफ, खांसी, जुखाम और आपके अंदर जमी हुई बलगम है, आपको सांस लेने में दिक्कत आ रही है, आपका सांस फूलने लग गया है और आप काफ़ी समय से ठीक नहीं हो रहे हैं, तो दोस्तों, मैं एक आपको प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा। उस प्रोडक्ट को यूज़ कीजिए और मुझे भी उसका रिव्यू दीजिए कि आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा। मेरे लिए वो प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा और बढ़िया प्रोडक्ट है। दोस्तों, आप उसके साथ साथ एक काम और भी कर सकते हैं। दोस्तों, हर इंसान अपने आप को ठीक करने के लिए कुछ ना कुछ करता ही है, डॉक्टर के पास भी जाता है, बहुत सारे पैसे भी खर्च करता है। वो हो सकता है ठीक भी हो जाए और हो सकता है ना भी ठीक हो, लेकिन इस प्रोडक्ट से आप, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप ठीक हो जाएंगे और आपका स्वास्थ्य ठीक हो जाएगा। दोस्तों, ये है कोफलेट EX सिरप, बहुत ही अच्छा और बढ़िया कफ सिरप है। दोस्तों, ये लिंटस भी है, एक्सपेक्टोरेंट भी है, यानी आपकी सूखी खांसी के लिए भी अच्छा है और अंदर जमी हुई बलगम के लिए, अंदर जमी हुई कफ के लिए भी बहुत ही बढ़िया कफ सिरप है। तो दोस्तों, ये मार्केट में आपको आसानी से मिल भी जाएगा, हर मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल है और इस कंपनी का नाम भी अच्छा है हमारे भारतवर्ष में। और इस कंपनी के ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो बहुत ही फेमस हैं और ये प्रोडक्ट भी इसका बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको ये प्रोडक्ट अच्छा लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको इस प्रोडक्ट से कितना फ़ायदा मिला और आप अब कैसा महसूस कर रहे हैं। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है,
तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिए हुए घंटे के बटन को दबा दीजिए। इससे मैं आपके बीच में रेगुलर अच्छी वीडियो लेकर आता रहूंगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक के बटन को जरूर दबा दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों के बीच में शेयर कर दीजिए जिन लोगों को इस चीज़ की ज़रूरत है या ऐसी उन्हें कोई प्रॉब्लम है जिससे वो ठीक हो जाए। तो दोस्तों चलता हूँ, मिलता हूँ अगली वीडियो में। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, जीवन का गाना गाते रहिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।